तुलसी का पानी है अमृत, जिनको है दमा, खांसी और फेफड़ों से संबंधित बीमारी। इंसानी शरीर में ऑक्सीजन का स्तर कम होते ही कई बीमारियों का खतरा बढ़ जाता है। इससे निपटने के लिए तुलसी बेहद आसान समाधान है। तुलसी का औषधीय गुण शरीर की कई परेशानियों को दूर करता है और शरीर में ऑक्सीजन का स्तर बरकरार रखकर एलर्जी, सर्दी, जुकाम और थकान दूर करता है। आजकल प्रदूषण सबसे बड़ी समस्या है, जिसके दुष्प्रभावों से दमा, माइग्रेन, फेफड़ों की समस्या और शरीर में ऑक्सीजन का स्तर कम होने का खतरा बढ़ जाता है। इसके लिए आपको तुलसी का नियमित सेवन करना चाहिए। तुलसी का पौधा प्रदूषण से मुक्ति में सहायक है और शरीर में बढ़ रहे कार्बन डाइऑक्साइड को खत्म करता है। तुलसी का पौधा यदि आपके घर में है तो यह वातावरण से 30% तक प्रदूषण को कम करने की ताकत रखता है। तुलसी का पानी पीने से कई बीमारियों और शारीरिक समस्याओं से निदान मिलती है। तुलसी का काढ़ा, तुलसी के 10 या 12 पत्ते लेकर अच्छे से धो लें। किसी बर्तन में 3 कप पानी डालें, इसमें अदरक का टुकड़ा, 2 काली मिर्ची और तुलसी के पत्ते डालकर 2 कप पानी रहने तक उबालें। ठंडा होने पर इसको छानकर दिन में कई बार पीने से शरीर में ऑक्सीजन का स्तर बढ़ेगा और आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता में सुधार होगा। इसके नियमित सेवन से स्किन समस्या, खून साफ होगा। मधुमेह में तुलसी के पत्ते चबाना फायदेमंद होता है, जिससे माइग्रेन से भी राहत मिलेगी।